जो ये हुआ है मेरे बच्चे के साथ, अगर उनके बच्चे के साथ होता तो आप होते, झंडे होते, बुलडोजर होता और मेरा घर। ये कहना है माथे में गोली लगने से जान गंवाने वाले 13 साल के उनैस के पिता जमीर खान का। आप भी होते तो डंडा हमारे सारे परिवार के और जो मेरे रिश्तेदार हैं सबको आप डालते, पूरे मोहल्ले को। ये मैं आपको देखिए, आप न करते तो आपसे करवाया जाता। अपनी बात कहते कहते पिता की आंखें नम हो गईं। और कोई तीसरा सवाल ही नहीं है मेरा, और हमें कोई वो नहीं है। मेरा बच्चा तो चला ही गया। सरोजी नगर के बेहसा गांव निवासी उनैस दोस्त के साथ बर्थडे पार्टी में गया था, जहां गोली लगने से उसकी मौत हो गई। बताया जा रहा है कि आरोपी डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक के रिश्ते के साले का बेटा है। बीते सोमवार को उसका बर्थडे भी था। दैनिक भास्कर के लिए लखनऊ से अनुराग गुप्ता की रिपोर्ट।